मध्य प्रदेश के राजगढ़ का जिला अस्पताल। कोरोना वार्ड में पीपीई किट पहने 1 से 2 नहीं 7 लोग दिख रहे हैं। पास में कोई मरीज नहीं है। कोई यहाँ वायर खींच रहा है तो कोई प्लास से तार काटने की कोशिश कर रहा है। वैसा ही नुकीला है या फिर हमारे एक ऐसे लगा हुआ है। नहीं आ रहे तो क्या करें? यूजर मैनुअल निकालो, रीइंस्टॉल कर डालो। कोरोना वार्ड से बाहर की ये तस्वीर है थोड़ी देर पहले की, और जो लोग आपको कैमरे में दिख रहे हैं उनमें एक जिले के कलेक्टर नीरज सिंह और दूसरे जिले के कप्तान यानी एसपी प्रदीप शर्मा हैं। इनकी कोशिशों की वजह से ही जिला अस्पताल में वेंटिलेटर की सुविधा शुरू हो पाई। वेंटिलेटर को लेकर के इंस्टॉल करने के लिए अभी इंजीनियर्स की टीम कई दिनों से प्रयास किया जा रहा था, तो वो आ नहीं रही थी। तो इसलिए आज सामूहिक प्रयास से सभी ने मिलकर के पूरा इंस्टॉलेशन मैनुअल पढ़ के इंस्टॉल किया है और अब उसका ऑपरेशन भी प्रारंभ किया जाएगा। दरअसल कलेक्टर नीरज सिंह को वार्ड में वेंटिलेटर की कमी की खबर मिली। पता चला स्टोर रूम में 6 महीने से 4 वेंटिलेटर पड़े हैं लेकिन इंस्टॉल नहीं हो पाए। यूजर मैनुअल पढ़ने के बाद इन्होंने कल पुर्जे फिट करने शुरू किए और मेहनत रंग लाई। 4 में से 2 वेंटिलेटर चालू हो गए। वेंटिलेटर्स जो अनइंस्टॉल्ड हैं, उसके बाद उनके मार्गदर्शन में हम सभी ने सामूहिक प्रयास करके उनको इंस्टॉल करने का प्रयास किया है। रुड़की से बीटेक की पढ़ाई कर 2 साल निजी कंपनी में इंजीनियर रहे एसपी प्रदीप शर्मा को भी अपना हुनर याद आया और दोनों ने पीडब्ल्यूडी के इंजीनियर की मदद से 5 घंटे में 2 वेंटिलेटर तैयार कर दिए। जिनके हाथ में जिले की कमान है, उनकी सूझबूझ से अब कुछ जिंदगियां भी बच पाएंगी और लापरवाही की वजह से धूल खा रहे वेंटिलेटर से थमती सांसों को सहारा भी मिल जाएगा। और अब वक्त आ गया है आपको ये बताने का कि वो कौन सा शब्द है जो मैंने आज ट्विटर पर सुबह पोस्ट किया था। दरअसल आज दुनिया के लिए शब्द के बहुत बड़े मायने हैं। इस दुनिया का हर इंसान कोरोना के खिलाफ इसे मांग रहा है। आज का शब्द जो पोस्ट किया वो है जीत। तो इस शब्द को पोस्ट करने के पीछे मेरा मकसद आपका हौसला बढ़ाना था। कोरोना के खिलाफ इस जंग को हम और आप मिलकर जीतें, ये संदेश आप तक पहुंचाने का था। इस पर ऋचा घुमारे ने लिखा है कि डर मुझे भी लगा फासला देखकर, पर मैं बढ़ती गई रास्ता देखकर, जीत खुद ब खुद मेरे नजदीक आती गई, मेरी मंजिल मेरा हौसला देखकर। अगला संदेश सुधांशु मधेशिया का है। दुनिया के सारे शौक पाले नहीं जाते, कांच के खिलौने हवा में उछाले नहीं जाते, परिश्रम करने से जीत हो जाती है आसान, क्योंकि हर काम तकदीर के भरोसे टाले नहीं जाते। तकदीर भी रूठे पर हिम्मत न टूटे, जीत के लिए ऐसा जुनून चाहिए। हजारों जुगनू मिलकर अंधेरी रात को रोशन करने का जज्बा रखते हैं। हम तो इंसान हैं। गम से ही खुशियों के मायने हैं, अंधेरे के बाद उजाले के मायने हैं और हार के बाद ही जीत है। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।